Bonjour, bonjour tout le monde. Je m'appelle Pamon, je suis professeur de langue française. Aujourd'hui, je vous enseigne quelque chose de la langue française parce que je suis ici. Bienvenue. आज मैं आपको कराने जा रहा हूं साउंड आर. ठीक है, फ्रेंच में आर लेटर, जो इंग्लिश का आर लेटर है, उसको कैसे प्रोनाउंस करते हैं. ठीक है, इसको फ्रेंच में इसकी साउंड बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है. ठीक है, तो मैं आपको कुछ एग्जांपल्स के साथ आपको je vous donne quelques exemples. ओके, सो लेट्स स्टार्ट. फर्स्ट एग्जांपल है हावी. ठीक है, हावी, इसको प्रोनाउंस करेंगे हावी. हावी de faire votre connaissance. Ravi de faire votre connaissance means nice to meet you. Ravi de faire votre connaissance. इट्स अ फॉर्मल वे, वॉट. अब यहां पर आप देखिए, यहां पर भी आर आ रहा है, तो यहां पर इसका साउंड रहेगा फेह, फेह, ह, क्योंकि ह आर जो लेटर है उसको हम ह का साउंड देते हैं. ह का साउंड दे सकते हैं. ठीक है, ह जो हिंदी में हमारा वर्णमाला में ह होता है, तो हम इसको आर को ह, हावी, हावी द फेह. यहां पर भी आर आ रहा है तो इसको फेह. यहां पर भी एक आर है तो वॉट. हावी द फेह वॉट connaissance. Delighted to meet you. Nice to meet you. Delighted. Nice to meet you. Okay. Ravi de faire votre connaissance. Second example मैं आपको देता हूं. This is हेजो. हेजो, हेजो, हेजो. हेजो का मतलब होता है रीजंस. रीजंस, यस, रीजंस, रीजंस. तो एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं. il a exposé les raisons de son départ. ठीक है, il a exposé les, अब यहां पर RAISONS, हे, raison, raison. Il a exposé les raisons de son départ. DE. ठीक है, P के बाद आप A है, फिर R आ रहा है, तो R का साउंड भी यहां पर हा आएगा. Il a exposé les raisons de son départ. पा, T साइलेंट. ठीक है, फिर है हापिद. हापिद, द मीनिंग ऑफ हापिद इज क्विक, क्विक, जल्दी. ट्यू माश हापिद मीन्स ट्यू माश. यहां पर भी आर है, माश. ट्यू माश हापिद मीन्स यू वॉक क्विक, जल्दी चलते हो. ओके, यू वॉक क्विकली, क्विक. ठीक है, हापिद मो, अगर क्विकली आपने लगाना है तो ये बन जाएगा हापिद मो. ट्यू माश हापिद मो. Tu parles français, tu parles français rapide, tu parles français rapide. You speak French quickly, जल्दी बोलना थोड़ा सा, उसके लिए भी यूज कर सकते हैं. Est-ce que tu parles français? Oui, je parle français un peu. Je parle français un peu. Je parle français un peu long. So it's a too much rapidement. Rapidement, it's an adverb. Okay.
अगला एग्जांपल मैं आपको देता हूं, दैट इज कुहामो। कुहामो, कुहामो, यहां पर देखिए कुहामो। कुहामो मीन्स fluently. Tu parles français couramment? Oui, je parle français couramment. J'ai bien commencé dans la langue française. Tu parles français couramment. ट्यू यहां पर भी आर आ रहा है तो फाल, यहां पर भी आ रहा है फ्रांसे। कुहामो, कुहामो। ट्यू पाल फ्रांसे कुहामो मीन्स यू स्पीक फ्रेंच कुहामो। अगर इसके आगे हम एस के लगा देंगे, एस के टू पाल फ्रांसे कुहामो मीन्स डू यू स्पीक फ्रेंच फ्लुएंटली। ओके, सो ट्यू पाल फ्रांसे कुहामो। तो आई गिव यू 4 एग्जांपल्स. First is Havi, Hezon, Hapid and Kuhamo. इसके अलावा आर का जो साउंड है, द साउंड ऑफ आर इज ऑल्सो ख. यस, ख, हिंदी वाला ख. यहां पर है एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं. अपोक, यहां पर आप देख रहे हैं आर, तो यहां पर जो साउंड रहेगा वो ख रहेगा, ख. अपोखते, अपोखते. इट्स अ वर्ब, इट्स अ वर्ब इन फ्रेंच. द मीनिंग ऑफ अपोखते इज टू ब्रिंग, टू ब्रिंग, टू कैरी. ओके, टू ब्रिंग, अपोखते. तो आई एम जस्ट गिविंग यू द एग्जांपल. द साउंड ऑफ आर इज ह एंड ऑल्सो द साउंड इज ख. वैसे इसको फ्रेंच में आर को बहुत ही थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, बट इफ यू प्रैक्टिस रेगुलरली देन यू कैन प्रोनाउंस दिस लेटर इजीली. यस, आई एम डैम श्योर. सो अपोखते, ठीक है. एंड एक और एग्जांपल मैं आपको देता हूं. वन मोर एग्जांपल इज देयर. ला पोक्त, ला पोक्त. पोक्त, ला पोक्त होता है द डोर, द डोर. Ouvrez la porte. Open the door. Ouvrez la porte. Okay. Fermez la porte. Close the door. Porte. La porte. So this is the few examples. Okay. Try to practice. Try to pronounce R letter properly. And if you have any doubt, then you can comment me. Then I will suggest you some more examples. Okay. C'est tout pour aujourd'hui. Au revoir. Merci beaucoup.